I got this chiro session done from Dr. Hassan, and this is the first time I got it done, and I was a little scared for that, but then it was absolutely awesome. It was very, very good. I felt it very, my muscles and everything is very, very relieved. Thank you so much. लूज रखेंगे, कोई पेन हुआ? बस लूज रखेंगे, जितना लूज रखेंगे ना उतने अच्छे से खुलेगा। टेक इट इन, ब्रीथ, ब्रीथ आउट। ब्रीथ इन, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। ये है पूरा ऊपर ही, छोड़ो, लूज रखो, लूज है। ब्रीथ इन, डीप ब्रीथ, ब्रीथ आउट। थोड़ा नीचे आ जाएंगे मैम। आप टाइट नहीं करेंगे, टाइट करेंगी तो थोड़ा पेन होगा। देखो अभी ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। क्या आवाज है ना? ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। लड़की की वजह से पूरा ब्रीथ आउट भी नहीं कर पाती हैं। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। फिर ऊपर सीधा है ना? हाँ। कहाँ से हम लोग अपने गुड़गांव में तो है, बाहर से नहीं ना, गुड़गांव से ही। यहीं से हूँ अभी तो फिलहाल, वैसे तो बॉर्न एंड ब्रॉट अप ऑल दिल्ली। अच्छा, यार सर का मत करो कुछ, वो बड़ा टेंशन है। चल क्लोज करो। टाइट हो गया था क्या? आपको नहीं उठाना, मुझको करना, लूज करो। थोड़ा नीचे में बस कहीं कोई इंजरी तो नहीं है? लूज रखें। पाँव को लूज ही रखा है, बस गर्दन का ज्यादा स्ट्रेस होता है मुझे। ठीक है। लूज करो, छोड़ो। दोनों हाथ इधर देखो, इधर देखो।
के रखो। अच्छा आपने खुद से कर लिया। नहीं गिरेगी। पकड़ हाथ दोनों अपने अपने पकड़ो, मैं रोकता हूँ। इधर देखेंगे कैमरे की तरफ। उस तरफ हाँ दर्द तो नहीं है अभी तक। बात का पता नहीं, बाद में नहीं होता। अच्छा फिर ठीक है। थोड़ा मैं मार जाएंगे, थोड़ा भी जाओ, थोड़ा और आगे जाओ, थोड़ा और आगे जाएंगे। बस लेट जाइए, दोनों नीज को बैंड कर लो। हाँ दोनों हाथ ना सर के पीछे रखेंगे, हाथ पकड़ के रखेंगे लूज। ठीक है, अभी देख लो ना एक बार।